Okay, so we were here when we have stopped our discussion for a quick break. जो भी अभी तक हमने marketing की बात करी, we have discussed marketing conceptually कि ये है क्या, इसको समझने की थोड़ी सी कोशिश करी और एक consumer के बारे में हल्के से हमने थोड़ी सी बात करी. Now this was just to make a ground on which we stand. And from here on, we will try to understand what we are about to see in the coming discussions, right? अब जो भी हम आगे बात करेंगे, जो अभी तक हमने किया और जो आगे बात करेंगे, उसके बीच में थोड़ा सा गैप है. और वो गैप क्या है कि अब चीज़ें थोड़ी सी और बदल गई हैं. जैसे हमने सोसाइटल मार्केटिंग कंसेप्ट की बात करी, 2000s के अंदर आया था. नाउ वी आर सिटिंग इन 2017, सो थिंग्स हैव चेंज्ड. एंड what should we do when the principles, the basic principles, the legitimate aspects, the concepts, the constructs do not change, but we have to look them through the lens of contemporariness. जो आज जो चीज़ें हो रही हैं, हम उनके lens से चीज़ों को देखें तो थोड़ा सा ठीक है, ताकि हम चीज़ों को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे. So before moving on to the prime topics of marketing, let us look at what are the new things which are happening into marketing, and then we may call them as new marketing realities. So whatever principles that we decide of marketing, उन सभी principles को हम ध्यान में रखें इनके संदर्भ में कि चीज़ें ऐसे बदल रही हैं, जब हम काम करें तो इनको ध्यान में रखकर करें, right? So first is that network information technology, जो एक चीज़ बहुत तेज़ी से बदली है, वो आपका क्या है? टेक्नोलॉजी. वी नो दैट आज और 2000 अगर हम बात करें या 1990 बात करें, तो टेक्नोलॉजी बहुत बुरे तरीके से बदल गई है. कंप्यूटर हैज़ टेकन द प्लेस ऑफ एवरीथिंग. सब कुछ डाटा है, द स्ट्रीम ऑफ जीरोज एंड वन, एंड वी हैव टू लुक एट इट. एंड दैट इज़ वाई थिंग्स लाइक फ्लिपकार्ट एंड अमेजन एंड स्नैपडील आर एक्चुअली चेंजिंग द प्लेस, द थर्ड पी इन मार्केटिंग लाइक नेवर बिफोर. वी हैव टू लुक एट फ्रॉम दिस परस्पेक्टिव, राइट? एंड we now know that our libraries are no more physical libraries today, they are converting. We know that our places are no more physical retailerships today, they are market spaces, we are not talking marketplace. So whenever we look at marketing from any dimension, we have to look at it from the point of view of that technology is overpowering the way using which we do business, right? ye hame thoda sa dhyan rakhna hoga. And computer is changing the life like never before, and using computer we have access to the whole world, राइट? हम यहाँ बैठे बैठे पूरे दुनिया के बारे में कुछ भी जान सकते हैं. ये टेक्नोलॉजी ने आज पावर दिया है, राइट? सो दिस इज़ हाउ वी एक्चुअली लुक एट द मार्केटिंग इन टूडेज कंटेक्सट. कीप इन माइंड द टेक्नोलॉजी, द वे इट इज़ चेंजिंग. फेडेक्स के बारे में आपने सभी ने सुना होगा. फेडरल एक्सप्रेस, दे आर इन टू कुरियर बिजनेस. यू नो दे आर सेइंग ओवरनाइट डिलीवरी, overnight deliver कर देते हैं. If you have to send a parcel to US overnight, they can do it. Imagine the technology that they are working on. ठीक है, उनके खुद के planes हैं, they have their own personal fleets of airplanes, which is actually working on the concept of hubs. जो production operation वाले हैं उसमें हम FedEx का case करेंगे. And how they are able to achieve it overnight thing without technology, not possible. You are working in this era, right? And all marketing has to look and peep down at the things through this dimension. Then is competition. When we were talking of production concept, तो हम बात कर रहे थे कि लोग produce करते जा रहे हैं और दुनिया उसको खरीदते जा रही है. आज हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं, आज हम competition की बात कर रहे हैं. Now this slide will give you some options of toothpaste using which you can buy and you can select कि इनमें से मैं एक toothpaste जो है वो select कर सकता हूँ. And I tell you very honestly कि इसके बाद स्लाइड में जगह नहीं थी, अदरवाइज और टूथपेस्ट भी इसके अंदर डाले जा सकते थे. सो दिस इज़ द एरा दैट यू आर लिविंग इन टुडे. कंपटीशन, इतने चॉइस आपके पास हैं, कहाँ जाएंगे, राइट? सो दिस इज़ वेयर यू आर लिविंग. यू आर नॉट अ, इकोनॉमिक्स में कंसेप्ट पढ़ते हैं ना मोनोपोली. मोनोपोली मे बी इज समथिंग विच अकेडमिक्स हैज़ टू चेरिश अबाउट टुडे. इन प्रैक्टिकल लाइफ इट इज़ ऑल अबाउट कंपटीशन. एंड यू आर थिंकिंग अबाउट कि हाँ, ये तो नॉर्मल हर रोज़ की चीज़ें हैं, जैसे टूथपेस्ट है, इसलिए इसमें इतना कंपटीशन है. नाउ लेट मी गिव यू वन मोर एग्जांपल, जहाँ पर आपको शायद थोड़ी सी हैरानी होनी चाहिए. ओलिव ऑयल्स. ओलिव ऑयल्स के भी, डू यू नो इन इंडिया देर आर मोर देन 40 ब्रांड्स अवेलेबल फॉर सेल ओलिव ऑयल जैसे प्रोडक्ट के. एंड यू कैन इमेजिन
the type of competition that you are living with today. तो ये चीज़ आपको बिल्कुल भी दिमाग से निकालनी नहीं है जब मार्केटिंग करेंगे. कंपटीशन एंड टेक्नोलॉजी, राइट, दीज टू थिंग्स आर रियलिटी टुडे एंड दे आर नॉट रियलिटी, दे आर सुपर रियलिटी एंड दीज आर सम ऑफ द ब्रांड्स ऑफ ऑलिव ऑयल विच आर अवेलेबल इन इंडियन सुपर मार्केट, राइट. यू कैन, यू वुड नॉट हैव हर्ड द नेम्स बट स्टिल दे आर एग्जिस्टिंग एंड दैट स्पीक्स ऑफ द लेवल ऑफ कंपटीशन दैट यू आर एक्सरसाइजिंग. इंडस्ट्री कन्वर्जेंस, industries are coming together and they are utilizing the resources of each other like never before. आपने सुना होगा ना, जब भी कोई लैपटॉप या कंप्यूटर्स वाले एडवर्टाइजिंग करते हैं तो उनके साथ में क्या लिखा आता है, इंटेल इनसाइट. व्हाट इज दैट? इंटेल मेक्स चिप्स, प्रोसेसर्स, और कंप्यूटर वाले कंप्यूटर बनाते हैं. कंप्यूटर वाले ऐड करते हैं, इंटेल वाले बोलते हैं ओके मेरे नाम को एक्सपोजर दो, आई विल शेयर द कॉस्ट. कंप्यूटर्स, लैपटॉप्स, मैन्युफैक्चरर्स आर हैप्पी, दे आर सेविंग ऑन कॉस्ट. इंटेल इज हैप्पी दैट ही इज गेटिंग प्रमोटेड. यू नो मदरबोर्ड भी होता है कंप्यूटर में, वो उतना पॉपुलर नहीं है. एंड यू इमेजिन द काइंड ऑफ माइंड दैट द इंटेल पीपल हैड. टूडे द इंटेल पीपल आर इन अ पोजिशन टू आस्क प्रीमियम for its chips to be used by the manufacturers because people ask for Intel, they know it, it has become a brand. वो आज ब्रांड है. इंटेल का जो प्रोसेसर किसी सिस्टम में होगा तो इंटेल उसके लिए प्रीमियम चार्ज करता है आज. So it's a, like a monopoly. There are few भी नहीं कहेंगे, बाकी लोगों का हमें पता ही नहीं. इन्होंने इस बैटल फील्ड को कुछ इस तरह से जीत लिया कि हमें नजर ही नहीं आ रहा है कि कुछ और भी हैं, ठीक है ना. क्योंकि इन्होंने इतना दिमाग ऐसा लगाया ना इन्होंने कि आपकी कॉस्ट में शेयर करूंगा ना. इंटेल इनसाइड यहाँ भी लिखवाते हैं ये सिस्टम के ऊपर, ठीक है. दिस इज पार्ट ऑफ देयर कॉन्ट्रैक्ट एंड पीपल नो इंटेल एग्जिस्ट. और अब इंटेल के पास जब सोने वाले जाते हैं ना, सर लैपटॉप बना रहे हैं, आपका प्रोसेसर लगा दें, अच्छा चल रहा है, आई विल आस्क प्रीमियम. प्रीमियम देना पड़ेगा, पीपल आर आस्किंग फॉर इट, ठीक है जी. सो दिस इज व्हाट द कन्वर्जेंस इज टेकिंग प्लेस. यू वुड हैव हर्ड अबाउट बैंक अश्योरेंस. बैंक अश्योरेंस का नाम सुना है? बैंक अश्योरेंस, दे आर प्रोवाइडिंग बैंक अश्योरेंस सर्विसेज. बैंक अश्योरेंस सर्विसेज आर दो सर्विसेज जहां पर बैंक के अंदर आपको इंश्योरेंस भेजा जाता है. टूडे इट माइट अपीयर्स टू बी अ वेरी सिंपल स्टोरी टू यू, बट देर वर टाइम्स वेन इंश्योरेंस सर्विसेज वर नॉट अलाउड टू सेल इनसाइड द प्रमाइसेज ऑफ इंडियन बैंक्स एंड बिकॉज द थिंग्स वर रिलेटेड एंड हेंस the insurance services were allowed to sell inside the premises of bank and the service which they are providing was called as bank assurance services. industry convergence, right. agar aaj aapko ek dukan kholni hai computer ki, aapke paas do options hain, lakshmi nagar delhi and nehru place delhi, kaun si jagah pe kholenge? why? it is a market. एंड यू नो कंपिटिशन को एग्जिस्ट. आपको पता है आपका कंपिटिटर साथ वाला ही है. लक्ष्मीनगर में कोई कंपिटिटर नहीं है, फिर भी आप वहां जा रहे हैं. वी आर कन्वर्जिंग, राइट. आई रिमेंबर व्हेन आई वाज इन धर्मशाला हिमाचल, वहां पर एक वर्कशॉप हुई और वहां पर एक कंसेप्ट है होम स्टे का. आई डोंट नो वेदर यू नो इट और नॉट, विच इज गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड स्कीम. तो गवर्नमेंट क्या करती है, सपोज इफ यू आर हैविंग अ बिग हाउस एंड देर आर फोर रूम्स इन योर हाउस, आप एक ही कमरे में या दो कमरे में आपका काम चल रहा है तो बाकी के दो कमरे जो है ना वो आप जो टूरिस्ट आते हैं उनको रहने के लिए दे सकते हैं, राइट. होम स्टे कंपनी का भी है. बेसिकली इट इज़ अ सर्विस विच गवर्नमेंट हैज़ अनाउंसड एंड दे गिव सर्टिफिकेट्स टू पीपल कि आप गवर्नमेंट से सर्टिफिकेट ले सकते हैं कि मैं आई एम एलिजिबल फॉर होम स्टे, राइट. तो पीपल विल कम टू यू और उनको क्या मिलता है, किचन आप देंगे उन्हें, किचन में सारा सामान होगा, वो खुद बनाएं, खुद पकाएं, खुद खाएं, ऑटो सब वो अपने आप करेंगे जैसे उनका घर है ऐसे, राइट. इफ़ यू आर विलिंग टू डू दैट देन होम स्टे इज द ऑप्शन फॉर यू एंड ऑन टॉप ऑफ इट इट इज़ सुपर चीप इन कंपैरिजन टू योर होटल्स. तो जब ये हो रहा था तो एक होम स्टे के एक ओनर हैं, वो आए उस वर्कशॉप में और वो अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे थे. उनसे पूछा गया कि धर्मशाला को एज ए टूरिस्ट डेस्टिनेशन डेवलप करने के लिए हमें क्या करना चाहिए. सिंसियर क्वेश्चन बिकॉज इन सेंट्रल स्टेट हिमाचल प्रदेश वी हैव अ वेरी एक्टिव टूरिज्म डिपार्टमेंट. तो उन्होंने वर्कशॉप ऑर्गेनाइज कराई थी.
तो उन्होंने कहा कि फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू प्रमोट धर्मशाला एज ए टूरिस्ट प्लेस, ठीक है जी। हमें सबको मिलकर, जितने भी होटल हैं, होटल एसोसिएशन ऑफ धर्मशाला, चाहे फाइव स्टार हैं चाहे थ्री स्टार हैं, धर्मशाला में फाइव स्टार होटल्स भी हैं, तो सारे मिलकर धर्मशाला एज ए प्लेस को पॉपुलेट करें, एज ए टूरिस्ट प्लेस को। उससे होगा क्या, उससे सभी को फ़ायदा है अगर ऐसा हम कर पाए तो, क्योंकि अभी जो इनफ्लो है टूरिस्ट का धर्मशाला में, इन कंपैरिजन टू शिमला, इन कंपैरिजन टू कुफरी, इन कंपैरिजन टू योर लेह, इन कंपैरिजन टू लद्दाख, वो आपका कम है। तो अगर धर्मशाला में ज़्यादा लोग आएंगे तो सभी को फ़ायदा होगा, कन्वर्जेंस। तो सारे होटल वाले जो कंपटीशन भी हैं वो आपस में मिलके एक धर्मशाला को प्रमोट कर रहे हैं, इंडस्ट्री कन्वर्जेंस। समझ रहे हैं आप क्या हो रहा है, कॉस्ट शेयर हो रही है, फायदा सभी को है। धर्मशाला अगर किसी ने डिसाइड किया घूमने जाना है तो किसी भी होटल को चूज करे, देन इट इज योर फाइट, बट लेट पीपल कम टू धर्मशाला। अगर आएंगे ही नहीं लोग तो फिर बात कैसे बनेगी। नाउ आप गर्मियों में जाएंगे धर्मशाला, आपको जगह नहीं मिलती होटल्स में रुकने के लिए, राइट। सो दिस इंडस्ट्री कन्वर्जेंस इज बिकमिंग अ न्यू रियलिटी, ये एक नई रियलिटी बनता जा रहा है। आप कार नेशंस का नाम सुना था आपने, कार नेशंस, जगदीश सेठ के बारे में तो कर लिया, जगदीश खट्टर, नॉट चीफ मिनिस्टर, ही इज मनोहर लाल खट्टर, जगदीश खट्टर, हाँ नहीं, जगदीश खट्टर यूज टू बी द चेयरमैन ऑफ मारुति, मारुति कंपनी के बारे में तो सुना होगा ना, है थैंक गॉड। तो मारुति के वो चेयरपर्सन हुआ करते थे, और मारुति जो है किसकी कंपनी है, ओनर कौन है मारुति का, पहले इंडियन गवर्नमेंट थी, राइट, दे हैड मोर देन 50% स्टेक इन मारुति, एंड हेंस इंडियन गवर्नमेंट वाज एक्चुअली इन अ ओनरशिप रोल। तो जो जगदीश खट्टर साहब थे, ही वाज एन आईएएस ऑफिसर, तो गवर्नमेंट ने उन्हें अपॉइंट किया था मारुति संभालने के लिए, सो ही वाज अ गवर्नमेंट ऑफिसर, वो मारुति को संभाल रहे थे। जब ये रिटायर हुए मारुति से, ऑब्वियसली आईएएस ऑफिसर वुड रिटायर, बिजनेस तो अभी भी चल रहा है, आज तो सुजुकी ने उसको टेक ओवर कर लिया है क्योंकि उनका शेयर ज़्यादा हो गया, इंडिया ने डिसइन्वेस्ट कर दिया है मारुति के अंदर, इट हैज़ बिकम सुजुकी टुडे। तो जब ये जगदीश खट्टर साहब रिटायर हुए, ही गॉन टू नोएडा, और नोएडा में इन्होंने अपना एक प्रोजेक्ट शुरू किया जिसको इन्होंने नाम दिया कार नेशन। कार नेशन क्या था, कार नेशन था कि एक ही छत के नीचे अलग अलग ब्रांड्स की गाड़ियों की सर्विसिंग आप करा सकते हैं। सो टुडे यू आर हैविंग अ फोर्ड, यू हैव टू गो टू अ फोर्ड सर्विस सेंटर। इफ़ यू आर हैविंग अ सुजुकी, यू हैव टू गो टू अ सुजुकी सर्विस सेंटर। इफ़ यू आर हैविंग निसान, यू हैव टू गो टू निसान सर्विस सेंटर। उन्होंने कंपनी से ऑफिशियली टाई अप करके एक ही छत के नीचे आप जो मर्जी गाड़ी आपके पास हो, सारों के हमारे पास सर्विस मैन हैं और वो आपकी सर्विस यहाँ पर देंगे, कन्वर्जेंस, राइट। And these such type of efforts are on now. That is a separate story that it has not lifted up the way he expected it to work. आज भी लोग जो हैं अलग अलग जगह पर जाना ही ज़्यादा पसंद करते हैं, that is a separate story. But industry, there are ideas where industries are converging. वो converge हो रही हैं, right? So this is again a new reality which we have to look at. और इसको इस sense से ध्यान में रखना है कि you never know, one fine day you wake up and you know that two or three of your competitors have combined and standing before you. ठीक है जी, वोडाफोन एंड आइडिया, व्हाट आर दे डूइंग, मर्जर हो रहा है, सो सच टाइप ऑफ थिंग्स आर हैपनिंग। कंज्यूमर रेजिस्टेंस, वेरी इंपॉर्टेंट, कंज्यूमर डोंट लाइक एडवर्टाइजिंग, कंज्यूमर डोंट लाइक प्रमोशन, कंज्यूमर फील दैट द प्रोडक्ट्स आर ओवर मार्केटेड, ये कंज्यूमर का मानना है। इस दौर में आपको मार्केटिंग करनी है। एनी वन ऑफ यू हु वुड से कि चलो चलो जल्दी जल्दी घर चलो आज ऐड देखने, वाओ मज़ा आएगा, कोई सोचता है ऐसे नहीं, टीवी चलाया, पिक्चर देख रहे हैं, ब्रेक आया तो क्या कर दिया, चैनल ट्यून कर दिया। पीपल डोंट लाइक एडवर्टाइजिंग। मार्केटर का प्रॉब्लम क्या है कि उसके पास साधन एडवर्टाइजिंग है जिससे वो कम्युनिकेट करे, आप देख ही नहीं रहे, राइट, पीपल आर नॉट लाइकिंग इट, कंज्यूमर्स आर नॉट लाइकिंग इट। नाउ हाउ डू यू कैच हिम अप, आप उसको कैच कैसे करें। That is true that you cannot see a black cat in a dark room, but how you make the people to see it? लोग तो देखना ही नहीं चाहते। इसमें आप कैसे काम करोगे? There are 20s of your competitors available, you are coming, you are 21st, people don't know 21st exist. अब क्या करेंगे, वो ad देखने को तैयार नहीं है। ठीक है जी, आजकल तो shows ऐसे ऐसे आ रहे हैं ad free, it is a promotional strategy, उसको देखते हैं लोग, wow ad free है, दुखी नहीं करेंगे। लोग रेडियो सुनना पसंद नहीं करते, क्यों, वो अभी
गाना सुनाएगा एक और 20 मिनट बकवास करेगा, ऐड आएंगी. सो दिस इज कंज्यूमर रेजिस्टेंस, राइट? सो दिस इज योर रियलिटी. हाउ डू यू रीच टू पीपल? इन दिस यू हैव टू वर्क टूडे. रिटेल ट्रांसफॉर्मेशन ये टेक्नोलॉजी से संबंधित है, एंड आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट दिस रिबॉक थिंग. रिबॉक जब शुरू में इंटरनेट का हमारे यहाँ थोड़ा सा क्रेज़ बढ़ा, रिबॉक फ्रेंचाइजी बिजनेस पे काम करता है, फ्रेंचाइजी देते हैं अपने वो, तो इन्होंने क्या किया, इंटरनेट बैंकिंग आया तो ऑनलाइन भी अपने जूते बेचने शुरू कर दिए अपने प्रोडक्ट्स. व्हाट हैपेंड, आई हैव ब्लडी पेड रिबॉक एज फ्रेंचाइजी फीस, और अगले दिन जो है ना मेरे साथ के दुकान वाला आया चाय का कप लेके, बोला मैंने रिबॉक के जूते खरीदे हैं, देख तो कैसे लग रहे हैं. अरे तूने कहाँ से खरीद लिए? ऑनलाइन मंगा लिए. मैं क्यों बैठा हूँ भाई, मैंने किस बात के पैसे दिए रिबॉक को फ्रेंचाइजी? ये उन दिनों की बात है जब इंटरनेट बैंकिंग शुरू ही हुआ था, राइट? यू विल नॉट बिलीव द रिटेलर्स, द फ्रेंचाइजर्स हैव स्टार्टेड कंप्लेनिंग टू रिबॉक अबाउट दिस, एंड रिबॉक हैज टू रिवोक इट्स डिसीजन. रिबॉक ने ऑनलाइन जूते बेचना बंद कर दिया था, राइट? बिकॉज उनके फ्रेंचाइजर्स वर नॉट हैप्पी. हाँ, यहाँ फैक्ट्री आउटलेट है, बना के बैठे हैं और तीन लोग दिखाने आ गए, डिज़ाइन बता कौन सा बढ़िया, दुकान पे है क्या? नहीं ये तो नहीं है, अपडेटेड मंगाया ऑनलाइन. सो दिस इज समथिंग व्हाट हैज हैपन नाउ, बट टुडे थिंग्स हैव चेंज्ड. कैन यू सर्वाइव विदाउट बीइंग अवेलेबल ऑनलाइन? आज तो लोग लॉन्च ही नहीं कर रहे हैं, MI क्या कर रहा है? MI खोलेगा एक्सक्लूसिव अपने शोरूम्स, बेच दो सीधा, ऑनलाइन ओनली ऑप्शंस आर अवेलेबल. और लोग तो ऐप पे आ गए हैं, है ना, वेबसाइट भी नहीं रख रहे हैं लोग. क्या आपको किसी ऐसे प्लेयर का पता है जिसकी वेबसाइट नहीं है, ऐप ओनली प्लेटफॉर्म पे काम करता है? फ्लिपकार्ट की वेबसाइट भी है. नाउ इट इज नॉट वर्किंग, वेबसाइट काम नहीं कर रही फ्लिपकार्ट की. वो देखा अंकुर तो हाँ कर रहे हैं. माइट बी एक प्लेयर और है जो काफी पहले से ऐप ओनली प्लेटफॉर्म पे काम कर रहा है. यस, मंत्रा. वो कहता है मैं वेबसाइट की जरूरत नहीं, क्यों मेंटेन करूं? आज सभी के पास फोन है, फोन से कर लेंगे. वेबसाइट मेंटेन करने का क्यों खर्चा? यू आर लिविंग इन दिस वर्ल्ड टुडे, सो यू कैन नॉट थिंक ऑफ कि आप जो है आज उस रिबॉक वाली कहानी को दोहरा पाए कि नहीं नहीं ऑनलाइन नहीं बेचना भाई, ये करेंगे. आज तो हो ही हो रहा है, एंड इनफैक्ट आज तो रिटेलर्स ने इतना एक्सेप्ट कर लिया है इस चीज़ को कि वो ही ऑनलाइन से मंगा मंगा के अपनी दुकान पे बेच रहे हैं, राइट? यू रिमेंबर दिस रेडमी नोट 4? वो मेरे 10 दोस्त हैं खरीद वाले यार, अपने एड्रेस पे वो मंगवा लिया और उसके बाद दुकान पे जो है उसे बेच रहे हैं. मैंने खुद ने दुकान से ख़रीदा, बिल मेरे पास किसी और का है, वो दुकानदार ने किसी से मंगवाया था. तो व्हाट इज़ दिस हैपनिंग नाउ? दिस इज़ वेयर द इंटरनेट इज़ अ बूम, यू कैन नॉट जस्ट एस्केप इट. न्यू कस्टमर कैपेबिलिटीज, नई कस्टमर की कैपेबिलिटीज. आपको पता है हमारी परचेजिंग पावर बढ़ती जा रही है, पैसे बहुत हैं हमारे पास, ठीक है जी, लेकिन पैसे बहुत हैं नए वाले, ठीक है ना जी. तो ये एक ट्रूथ है कि आपकी परचेजिंग पावर जो है वो आपकी बढ़ती जा रही है. दूसरा ट्रूथ, ग्रेटर वैरायटी ऑफ अवेलेबल गुड्स एंड सर्विसेज. आपके पास बहुत अवेलेबल हैं, अमेजन है आपके पास, ईबे है, फ्लिपकार्ट है, इनके थ्रू आपके पास वैरायटी का कोई कमी नहीं है. ग्रेट अमाउंट ऑफ इन्फॉर्मेशन अबाउट एनीथिंग इज अवेलेबल टू यू टुडे. यू हैव टू वर्क इन दिस एरा. हम ये नहीं कहते कि कुछ सर्च करें, हम क्या कहते हैं, लेट्स गूगल इट, ठीक है ना जी. तो इतना जो है इस तरह के हम उसमें आपके रह रहे हैं जहाँ पर इन्फॉर्मेशन की हमारे पास कोई कमी नहीं है. ग्रेटर ईज ऑफ इंटरेक्टिंग, प्लेसिंग एंड रिसीविंग ऑर्डर्स इज फिजिबल टूडे. वी आर लिविंग इन इंटरनेट एरा एंड वी कैन कंपेयर एनी प्रोडक्ट विद एनी सर्विस इन नो टाइम, राइट, जस्ट एट द क्लिक ऑफ अ माउस. सो दिस इज समथिंग विच इज ट्रू, एंड हैंस टूडे वी हैव टू प्रैक्टिस मार्केटिंग होलिस्टिकली. होलिस्टिकली मीन्स वॉट? जस्ट वन डायमेंशन ऑफ इट विल नॉट वर्क, जस्ट सोसाइटल मार्केटिंग पर विल नॉट वर्क, जस्ट मार्केटिंग ओरिएंटेशन विल नॉट वर्क. वी हैव टू डू इंटरनल मार्केटिंग, परफॉर्मेंस मार्केटिंग, इंटीग्रेटेड इन रिलेशनशिप मार्केटिंग, ये सब हमें जो है वो करना है, राइट? एंड व्हाट डज इट मीन? वी विल टॉक अबाउट इट व्हेन वी मीट नेक्स्ट टाइम.
ठीक है जी, इसको हम कंटिन्यू करते हैं अगली बार। थैंक यू वेरी मच।